बेनाड्रिल सिरप एक बहुत ही जाना पहचाना खांसी का सिरप है जो सर्दी जुकाम खांसी में राहत देने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यह खासकर बलगम वाली खांसी में ज्यादा फायदेमंद होती है। बेनाड्रिल सिरप को बलगम को पतला करता है जिससे वह आसानी से बाहर निकल जाता है और छाती की जकड़न कम हो जाती है। इस सिरप से गले की खराश, जलन और बार बार आने वाली खांसी में भी आराम मिलता है। आमतौर पर बड़ों को दिन में 2-3 बार और बच्चों को उम्र के अनुसार डॉक्टर की सलाह से दिया जाता है। इससे कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं जैसे नींद आना, हल्का चक्कर या मुंह सूखना, इसलिए सिरप लेने के बाद वाहन चलाने से बचे। अगर खांसी ज्यादा दिन तक रहे या बुखार या सांस लेने में दिक्कत तो डॉक्टर से जरूर संपर्क करें। धन्यवाद।